सोचिए दोस्तों, अगर जानवर और प्रकृति मिला दिया जाए तो कितने खतरनाक होते। तो चलिए देखते हैं टाइगर प्लस फायर, हॉर्स प्लस लाइटनिंग, हवा प्लस लायन। लास्ट वाला तो बहुत ही खतरनाक है। प्लीज उसे देखने से पहले वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो। पानी प्लस हाथी।